दोस्तों स्वागत है मेरे अपने यूट्यूब चैनल पे। आज देख रहे हो आपके सामने सिरोही नस्ल के बच्चे जो आप देख सकते हो अपने फार्म पे। आज फिर से आपके एक नई वीडियो लेकर आए हो जिसमें आपको दिखाता हूँ। अभी चलते हैं अपन बाड़े के अंदर। बहुत ही अच्छी नस्ल के पालने वाले बच्चे जो 2027 की बकरा ईद में पालने वाले बच्चे हैं। तो किसी को बकरी भी पालने के लिए चाहिए तो इसमें बकरी भी है। तो देख सकते हो दोस्तों बहुत ही अच्छी नस्ल की बकरियाँ और बकरे अपने फार्म पे अवेलेबल है। किसी भी भाई को चाहिए तो ये 70 पीस लोट का माल है, खड़ा है अपने पास में। तो किसी भी भाई को चाहिए तो तुरंत कॉल करें। रेट की बात करूँ तो रेट प्राइस बहुत ही होलसेल प्राइस के अंदर ये बच्चे आपको मिल जाएगा। केजी के हिसाब से कॉल ना करें भैया, किलो के हिसाब से कारोबार नहीं है, अपना पट्टी के हिसाब से काम है। पट्टी की बात करूँ तो अपने पास में बच्चे हैं 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000 तक के बच्चे अपने पास में उपलब्ध है भैया। तो जिस किसी भाई को भी चाहिए तो हमारे स्क्रीन पर नंबर पहले से हो रहे हैं, उस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हो, कांटेक्ट कर सकते हो। और राजस्थान अजमेर भी आके कॉल करो तो अजमेर आके कॉल कर सकते हो। हमारे फार्म पे हमेशा अपने पास में 50, 60, 70 पीस अवेलेबल मिलता है। नहीं भी मिलेगा ना तो आप यदि ऑर्डर करवाते हो तो आपको सुबह जैसे 2 घंटे 3 घंटे में अरेंज करवा के आपको दे देंगे। यार इन बच्चों का बॉडी वेट की बात करूँ तो बॉडी वेट है 18 किलो, 20 किलो, 22 किलो, 25 किलो का बॉडी वेट है। ये बच्चे किसी को भी चाहिए तो ये 70 पीस का लोट है। आपको मात्र अपने 7200 के हिसाब से ये मिल जाएगा। किसी भाई को चाहिए तो ये अभी की रेट है 7200। तुरंत के तुरंत कॉल करते हो तो माल आप देख सकते हो। क्वालिटी बहुत ही अच्छी नस्ल के बच्चे हैं। सिरोही आ गई, इसमें अजमेरा आ गया, गुजरी आ गया, इसमें सब पालने वाले बच्चे 2027 की। क्वालिटी आप देख ही सकते हो, बहुत ही अच्छी नस्ल के बच्चे हैं। एड्रेस से आपको बता देता हूँ, अपना फार्म पड़ेगा राजस्थान अजमेर के पास में किशनगढ़ है, तो बड़ी सिटी है। तो आप अजमेर आके कॉल कर सकते हो। ट्रांसपोर्ट की बात करूँ तो अपने फार्म पे हमेशा ट्रांसपोर्ट अवेलेबल रहता है, तो आप आ सकते हो। कम से कम 1-2 पीस के लिए कॉल ना करें भैया, 1-2 पीस का काम नहीं है। तो मिनिमम ऑर्डर अपना 30 पीस, 50 पीस, 100, 150 पीस का ऑर्डर रहता है। किसी भी भाई को चाहिए तो कम से कम 30 पीस तो इतनी दूर आके लेके जा रहे हो। ऑल इंडिया गोट से सप्लाई करते हैं अपनी। किसी ऑल इंडिया के अंदर किसी भी कस्टमर कॉल करेगा तो ये माल मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। पहले फार्म पे आके ही लेके जाए पसंद करके। देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही शाइनिंग वाला माल है। क्वालिटी आपके सामने देख सकते हो दोस्तों। सभी 2027 के पालने वाले बच्चे हैं, अच्छी नस्ल के बच्चे हैं। क्वालिटी आपके सामने देख सकते हो। पूरा सिरोही गुजरी अजमेरा का माल है ये 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने के बच्चे हैं, पालने वाले बच्चे हैं। और अदर नस्ल सोजा चाहिए या बकरियां चाहिए, ग्याबन बकरियां सिरोही नस्ल की, तो वो भी अपने पास में उपलब्ध रह जाती है। तो वो फार्म पे आके बैठ के आपको मिल जाएगी, बकरियां भी मिल जाएगी। किसी को भाई को प्रेग्नेंट बकरियां, बच्चे वाली या ब्याने वाली बकरियां चाहिए तो हमारे फार्म विजिट करके आके ही लेके जाइए सब। बाकी नंबर आप कॉल कर सकते हो। तो थैंक यू भाई, धन्यवाद। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। लाइक और शेयर कमेंट कीजिए। सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि जो आने वाला वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे हर वीडियो का। थैंक यू भाई, धन्यवाद।